Hey guys, welcome back to another vlog. आज हमारे पास आई है फॉर्च्यूनर को हम लोग जा रहे हैं अपडेट करवाने के लिए एंड द फॉर्च्यूनर इज़ वेटिंग. आज पहली बार फॉर्च्यूनर चलाने वाले हैं अपन. So this is the Fortuner waiting. We are going. इसका जो है ना ऑन दलाना है. ऑरेंज. अस्सलामुअलैकुम everybody. Guys. लोग जा रहे हैं आज. कहाँ जा रहे हैं? सायरन एम्बुलेंस का सायरन लगाने नहीं पुलिस का सायरन. पुलिस वाले के सामने लो ना ये शैतान है. सो पुलिस अन्ना आज के व्लॉग में ही पुलिस अन्ना आते. ओ पुलिस अन्ना पीछे से मुस्तफा लगा दियो निकाल के नीचे से. सो अभी जो है ना सायरन उसका जो है ना ऑरेंज लगाने जैसे हॉर्न लगाने जा रहे हैं. लाइट्स तो ऑलरेडी आ गए उनके पास. लाइट्स आ चुके हैं. ये लाइट्स लगाना है वो भी लगा दे सकते. अरे थे अपन हाथ से लगा सकते लाइट. अच्छा अपने ऊपर है पूरा. इसमें डलना है खाली. जब बोले बन जब चाहे जहाँ लगाना है वहाँ लगा ले सकते हैं. खलास फानुस पे जाते खुद लगा दो. एग्रीकल्चर लैंड का नहीं सलाम करते हो. ये मृत्युजा शर्मीली दुल्हन. ये राइडर. ओ चाय पत्ती. गाइस खाली नो हाय गाइस होता है. हाय गाइस बोलो. हाय गाइस कैसे आप लोग. आज दूसरा डायलॉग बोल दिया आखिरकार. कैसे हैं आप लोग. ब्लॉग देख क्या चलो. क्या ब्लॉग. अरे नाम नहीं लेना. इन्हें ब्लॉग देख के आ गए तो नाम नहीं लेना. पूरा गाड़ी बन गई. यहाँ खत्म हो गया पूरा. क्या हो गया. गाड़ी बन गई वहाँ पूरी. इसको लो बोला मैं वीडियो तुम ले लिए थे. क्या करूँ मैं. सो फाइनली हॉर्न फीड हो चुका है यहाँ पे हमारे नए राइडर. हाय गाइस. एक बार हॉर्न बजाओ गाइस. 1000 रुपये चालन मारो जी. 1000 रुपये चालन मारो. बहुत यूज करते यार. फिर वो मजा आना बोला तो तेरी लगाना बात ना. पूरे ट्रैफिक रोक दिए हैं आप लोग. ट्रैफिक पूरी लेस ट्रैफिक सिस्टम वाले नहीं है ना. सीधे साधे लोग हैं. मेरा भी मत जा रहा. दिल बोल रहा खटका बजाएंगे. किसका खुला है साहब. ये कौन बड़ा आलम शख्स है. क्या है मेरा तो चढ़ेगा किसके आए नहीं उतरे हुए. अच्छा दूसरी गाड़ी का वो रहते क्या. ओह बुढ़ापे में जवानी कितना कब से खामोश बैठे हुए. क्या खबर की खत होती साहब. अरे चेरी बहुत ऊंची नहीं है. मैं एकदम नीचे डाउन में बैठा हूँ. और ऊंची रखो नहीं मैक्स है. अच्छा इलेक्ट्रॉनिक चेयर क्या हो. गिट्टी करूँ. हाँ इलेक्ट्रॉनिक फील हो रहा है. बस फीलिंग है तेरा. अरे बस रे योर बॉस. पूरे रेडी रहो. खाली स्ट्रेच होती गाड़ी. रेडी है गाइस. पूरे रेडी है. खाली अब्दुलरहमान सर क्या है भैया डांसिंग. मैं तो पहुँचा हुआ फुल खाली के बैठा हूँ. इतनी अच्छा बना था और बड़ा ना था. एक्टिवा रे रुक. एक्टिवा के पापा भी रुकते. एक्टिवा का पापा बोने रे बर्क में देखागा तो हर चीज का जवाब है. एक्टिवा है पापा बर्क में. वाह हीरो कौन है तू. चलो सायरन टाइम आगे का दिखेंगे ना. खाली तू आईने खोल के पुकारे टू उड़ू. अरे देखा इंडिकेटर डाला मैं उन्हें. वाह इंडिकेटर डाला. अरे तो सामने आने रहा था जी. टू वो बस्ती अब खाली. सॉरी तो एक परफेक्ट स्नैप लेना है. पूरे कितनी ट्रैफिक है सामने. आप लोग यहाँ देख सकते हैं कितनी ट्रैफिक है. अब साइड पे
लोग शरीफ आराम है। शरीफ बहुत शरीफ। मेरे वजह से बिगड़ी है। ये रेडी फॉर द पार्टी। आटू क्या सिस्टम है? अरे पूरी लॉरियां देख रहे, अरे पूरे लोग देख रहे बस में से। देखे तुम? चलो चलो लॉक करके एक्शन लेंगे। जल्दी मारो। भागो। लेकिन सायरन भाई देख इसमें तो कोई पुलिस वाला रहा तो बस में। अरे भागो। कम बोलते बट बस में क्या पूरे देखे यार हमने पलट के ही हो देख रहे हैं ना वहाँ से। गाइस मैं भगाना चाह रहा हूँ लेकिन ये आवाम मुझे भगाना है। भैया इसको हॉर्न सुनो। अरे पूछता ना जितनी एक्सपेक्टेशंस सपोज करो गली में अपन एंट्री मारे यहाँ पे मार के टू बजाय पुलिस वाले ऐसा उतर रहे नहीं ना कुछ नहीं करते। अरे इनके सामने तो मैं कितना की बार करा। कॉम्प्लेक्स कैसा पूछो जावा है ना वो। हाँ नीचे हाँ सुने ये रख के फोटो लो ना देख लेते करना कुछ ना बोलते। फॉर्च्यूनर को अलाउ है चीज़ों इनके सब सेंटर कुछ करके निकलो खत्म। उन्हें जो बोला ना सीज वाकई होती गाड़ी सुने उसको मालूम था ये लगा रहा बोल के वो टू किसको देख ये रिस्पेक्ट है फॉर्च्यूनर ऑटो वाले रुकते बाहर गाड़ी स्टार्ट कर दिया भाई का व्लॉग चल रहा स्टार्ट करे। हाँ हटा हाथ से कैसा हटा मेरे को one more